फाइनली मेकर बाजार से मेरा पार्सल आ चुका है। गाइस DI प्रोजेक्ट बनाने के लिए बहुत सारा इलेक्ट्रॉनिक सामान खरीदा हूँ। चलो गाइस एक एक करके दिखाता हूँ। गाइस घर पे पावर बैंक बनाने के लिए मैंने पावर बैंक का सर्किट बोर्ड खरीदा हूँ। गाइस ये थोड़ा सस्ता है और ये थोड़ा महंगा है। गाइस ये है BMS। इसका मदद से हम 6 वोल्ट का पावरफुल लिथियम बैटरी बना सकते हैं। गाइस मैंने एक छोटा सा जनरेटर भी खरीदा हूँ। गाइस थोड़ा घुमाएंगे तो AC करंट जनरेट होता है, ये देखो। और ये है N20 गियर मोटर। ये मोटर थोड़ा महंगा होता है और ये पूरा मेटल का होता है और दिखने में छोटा होता है, लेकिन गाइस बहुत पावरफुल होता है, ये देखो। गाइस ये रहा इसका क्लिप, देख सकते हो। गाइस इस मोटर को तो आप लोग जानते होंगे, ये बियो गियर मोटर है। ये मोटर भी बहुत पावरफुल होता है। गाइस कोई भी प्रोजेक्ट में ये मोटर बहुत काम आता है। मैंने 4 खरीदा हूँ।